तो बर्तमान एक बड़ खबर सामना को आसी 13 जिले में उत्तप्त कर वर्षा लघुचाप जो प्रबल वर्षा संभावना। तेबे क्यों जिला को सतर्क सूचना जारी कर संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्व वीडियो को लाइक कर चैनल रे न आसी चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखरे दे बेल आइकन को दबे ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु जहाद्वारा जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण माने हम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखि पारिबे। चलंतु डेरी नकरी खबर पर नजर पकाइबा। बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। लघुचाप क्षेत्र जोगु राज्य रे विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा एबार संभावना रही। राज्य में प्राय 13टी जिले में प्रबल वर्षा एवं नहीं पूर्वानुमान करिछि पानीपाग विभाग। आज मयूरभंज और केन्दुझर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा एवं संभावना रही। तेणु पानीपाग विभाग पक्षर प्रबल वर्षा नहीं अन्य 11टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर तालिकार झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, संबलपुर, देवगढ़ समेत बरगढ़ और अनुगुल को येलो वार्निंग जारी होइछि। सेपरि ढेंकानाल, बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा और जगदीशपुर जिला को मध्य येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। या व्यतीत तली अंचल पानी जमीबा नहीं सतर्क कराइछन्ति एसआरसी। आगको एमिति सटीक सूचना जानिबा आम चैनल सहित जड़िए रुहतु। चैनल को एवं सब्सक्राइब कर पाखरे दियो बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर रखंतु जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज आपण माने आम चैनल माध्यम सर्वप्रथम देखि पारिबे। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा सतर्क टीवी।